Good morning, students. As you know, I have taught you this chapter number 6, Introduction to Paint. So, students, as I have already taught and read, explained as well, now I am going to post a video with regard this chapter, how you have to open paint application. Okay, so students, if you want to draw anything in your paint application on your computer, so what you have to do and which points you have to follow. Now I'm going to describe over here by this computer system. With the help of this video, you will be able to open your system. So let's see. As you know, it is given here, as you know, students, starting paint, how can you start? So first of all, what we have to do here, students, you have to start, you have to use the start button. After clicking on it, you have to just search here. If paint is not there, so you just type here paint. Now students, you can see here the result paint. Okay, and I'm going to click on it. After clicking, you will see the result, students, in front of you. It is open now. Yes, see. Now see, students, here as I had taught you that click on start button, all programs, and then students, I would say first of all that this is you know, old version, and this was one of the newest version. So I used this. So first of all, you have to type here paint. After then you will get the your paint application here. Now paint application is open, you can start your drawing. So before starting drawing, I would teach you something, I would explain you something. What is this? This, see students, this is title bar. This bar, this one, okay, this is the title bar. Paint here, this program, this program's name is Paint, and this is untitled. It means I have not saved my file with any one of the names. So this is showing untitled. And this Paint, Paint means ये हमारे इस समय Paint program है, तो इसलिए Paint show कर रहा है. Okay, now I'm moving to next point here. You can see three buttons. Okay, students. So first one is close button. The second one is maximize or restore button, and this one minimize button. Okay, and they are known as control buttons. Okay, they are known as control buttons. इनको हम control buttons के नाम से भी जानते हैं. If you are going to click on it button, then your program will be closed. All right. See, मैंने अभी आपको title bar के बारे में बताया. Now quick access toolbar. These are the you know, some of the options are given here where you can approach or you can access and you can control your program and you can execute your program by using such options. All right, now I am going to show you this tab. Okay, home tab, view tab. After clicking on it, you will see the groups, you will see the ribbons, and they are ribbons and these are groups. All right, students, now I'm going to show you this one, drawing a straight line. How can you draw a straight line, students? So for that, you have to go to the shapes. Okay, you have to go to the shape, students. Here you have to choose this line. After choosing this line, students, if you get this highlighted point here, so it means it is selected. After selecting you have to choose any of the colors as per your desire. If I'm choosing this red color, students, and अगर मैं चाहती हूँ कि मेरे लाइन की जो थिकनेस है वो और थोड़ी ज्यादा हो, तो मैं यहाँ से साइज चूज करूंगी. इन ऑर्डर टू इंक्रीज और डिक्रीज द साइज, यू हैव टू चूज द साइज ऑप्शन. आपको अपने लाइन के साइज को बढ़ाने के लिए, उसकी थिकनेस को बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए आपको साइज ऑप्शन चूज करना है. आफ्टर चूजिंग साइज ऑप्शन, यू हैव टू ड्रॉ हियर. सी द स्टूडेंट्स, आई हैव ड्रॉन दिस लाइन्स. ओके, अब आप सोच रहे होंगे, बेटा आप लोग तो छोटे बच्चे हो, आप लोगों से इतनी स्ट्रेट लाइंस नहीं बनेंगी, आपकी लाइन में भी कैसे टेढ़ी मेढ़ी हो, या देखिए ये टेढ़ी जिगजैग लाइन है. तो इसके लिए मैं आपको एक टिप बताऊंगी जो आपके बुक में भी दिया हुआ है. हियर टू ड्रॉ स्ट्रेट लाइन, प्रेस एंड होल्ड डाउन द शिफ्ट की व्हाइल ड्रैगिंग द माउस ऑन द ड्रॉइंग एरिया. बेटा उसके लिए आप लोगों को ये रही आपकी शिफ्ट की,
okay, here it is given shift key. So with the help of this shift key you can draw your line straight. तो आपको क्या करना है, shift key को press करके mouse को हमने ये hold किया और left की इसका जो left button है उसको मैंने press किया और drag करना start किया. ये देखिए आपकी line बिल्कुल सीधी है. Now you can see students your line is as straight as you want. जैसा आप चाहते उतना ही सीधा ये line है, देखिए. So this was a tip, okay, which you have to keep in your mind. Now I'm moving to next this shape, students. As you can see, this one, as I had taught you today itself, that this is curve, okay, curve shape. How does it work? ये कैसे काम करता है and how can you use of this shape? आप इस shape का use कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये देखिए. मैं आपको ये आपको यहाँ पे मैं बताती हूँ बेटा कि आपको कर्व शेप का यूज कैसे करना है. नाउ सी दिस कर्व शेप, आई एम ड्रॉइंग अ लाइन, ओके, दिस पैरेलल लाइन आई हैव ड्रॉन. नाउ आई एम गोइंग टू क्लिक ओवर हियर, देन दिस क्लिकिंग इट विल गिव अ लूप. सी, आप ध्यान रखिए, आप इस लाइन को सिर्फ दो ही बार मॉडिफाई कर सकते हैं, ओके. वन लाइन ड्रॉन, अगेन आई एम गोइंग टू मेक ए स्ट्रेट लाइन. सी, ये मैंने ऊपर किया यहाँ पे, ये देखिए, ये रहा कर्व का यूज. अगर अभी भी हम चाहते हैं, हम सपोज दिया बनाते हैं तो हमें दिया बनाने के लिए ये कर्व लाइन तो चाहिए होगी. तो उसके लिए जरूरी है कि हम कर्व को बनाए कैसे, कर्व को ड्रॉ कैसे करें. उसको ड्रॉ करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि कर्व हमारा कैसे सी. आई एम इंक्रीजिंग द साइज ऑफ इरेजर. अगर आपको इरेजर की साइज बढ़ानी है उसके लिए आप कंट्रोल और प्लस बटन का यूज करेंगे बेटा, तो आपकी इरेजर की साइज आपके अकॉर्डिंग बड़ी हो जाएगी. तो आप सी स्टूडेंट्स, ये आपका मैंने सर्कल यूज किया और यहाँ पे मैंने कर्व यूज किया इन ऑर्डर टू मेक अ दिया अर्थ लैम्प. मैं एक दिया बना रही हूँ, जो आप दीपावली पे दिया बनाएंगे ना, तो इसलिए मैं आपकी आपको एक आइडिया दे रही हूँ. आप ऐसे दिया बनाएंगे और दिया बनाने के बाद आप इसको कलर करेंगे. अभी मैं इसकी वीक बनाने जा रही हूँ. वीक बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, ये हम यहाँ से सर्कल लेंगे, है ना, फिर यहाँ पे हम इसको ऐसे करके ऐसे यहाँ से दिया बना देंगे, इसकी बत्ती बना देंगे. इट मीन्स आई एम मेकिंग The wick of this diya. All right, now it is done. Students, बीच का ये पार्ट हम यहाँ से इरेज कर देंगे और अभी साइज तो बड़ी हुई है इरेजर की, अब इसको हम डिक्रीज करेंगे यानी कि घटाएंगे साइज को. तो बढ़ाने के लिए प्लस का यूज करते हैं शिफ्ट कंट्रोल के साथ और घटाने के लिए माइनस का यूज करते हैं. सी दिस रिजल्ट, नाउ आई हैव इरेज्ड दिस लाइन. नाउ माई diya इज रेडी स्टूडेंट्स, एंड आई हैव यूज कर्व एंड सर्कल, ओके, विद द हेल्प ऑफ टू शेप्स आई हैव ड्रॉन इट. मैंने इसको ड्रॉ किया है. आफ्टर देन स्टूडेंट्स, अब मेरा आएगा यहाँ पे, हमने कर्व का यूज किया, लाइन हमने आपको बताया. आई हैव टॉट यू अबाउट दिस लाइन टूल एंड कर्व टूल. नेक्स्ट टूल विल बी रेक्टेंगल, विच आई विल टीच यू इन माई नेक्स्ट वीडियो, एंड सर्कल, ओके, सो ऑल दिस एंड पॉलीगॉन. सो ऑल दिस टूल्स विल बी टीचिंग इन माई नेक्स्ट वीडियो. टिल देन स्टूडेंट्स, मैं अभी आपको आपको कैसे आपको पेंट एप्लीकेशन ओपन करना है और ये पूरा आपको ड्राइंग एरिया के बारे में और ये पूरा आपके जो टूल्स हैं उनके बारे में मैंने आपको अभी बताया. हैव डिस्क्राइब्ड ऑल दोज थिंग्स अबाउट दिस टाइटल बार, अबाउट दिस पेंट विंडो एरिया एंड अबाउट द शेप्स. एंड इन माय नेक्स्ट वीडियो आई विल टीच यू समथिंग अदर. एंड चिल्ड्रन स्टूडेंट्स, यू ऑल हैव टू प्लीज प्रैक्टिस कीजिएगा एक बार. अगर आपके यहाँ सिस्टम है, कंप्यूटर है, तो प्लीज एक बार आप ट्राई कीजिएगा, इसको ओपन कीजिएगा और ये शेप्स को आप बनाइएगा. और बनाने के बाद अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो प्लीज डिस्कस विद मी. ओके स्टूडेंट्स, टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय. थैंक यू वेरी मच.